जी अस्सलामु अलैकुम। कैसे हैं मेरे दोस्त? उम्मीद है सब खैर खैरियत से होंगे, सबका शौक़ शिकार भी अच्छा जा रहा होगा और सबकी सेहत तबीयत भी ठीक होगी। सबसे पहले तो यार आप सबसे माफ़ी कि वीडियो बहुत ज़्यादा लेट बना रहा हूँ। हमेशा ही आप लोगों से वादा करता हूँ कि यार मैं आऊँगा वीडियो बनाऊँगा, लेकिन फिर भी कुछ मसरूफ़ियत ऐसी हो जाती हैं कि जिसकी वजह से वीडियो मैं नहीं बना पाता। लास्ट वीडियो मेरा ख़्याल है यार कोई 3 महीने पहले मैंने डाली थी, उसके बाद मैंने कोई वीडियो नहीं डाली। उसकी वजह से कुछ ऑडियंस जो है वो नाराज़ भी है और यार नाराज़ होना बनता भी है। तो मैंने आते साथ ही यार देखो पहले एक्सक्यूज़ कर लिया आप लोगों से, आते साथ ही मैंने माफ़ी भी मांग लिया, इसलिए कि यार चाहने वाले मोहब्बत करने वाले जो लोग हैं वो चाहते हैं कि यार वो देखें, वीडियोस को देखें और अपने जिनको पसंद करते हैं उनकी वीडियो को सुने और देखें भी। आप लोगों का पहले तो यार तहे दिल से बहुत बहुत शुक्रिया कि आप लोगों को चाहत होती है और आप लोग मेरी वीडियो का इंतज़ार करते हैं। मुझे बहुत से यार कमेंट्स पर्सनल आते हैं, यूट्यूब पे भी कमेंट्स आते हैं, पर्सनल भी आते हैं मुझे मैसेजेस कि यार शानी भाई भी वीडियोस नहीं बना रहे, आप भी नहीं बनाते, क्या बात है यार, हम आपको सुनना चाहते हैं, आपकी वीडियो देखना चाहते हैं। सब खैर खैरियत है, सब ठीक ठाक है। तो आज आप लोगों के लिए मैं आया हूँ वीडियो बनाने के लिए। यकीन माने मुझे समझ ही नहीं आ रही थी कि मैं क्या बनाऊँ वीडियो या किस चीज़ पे बनाऊँ। यार इतने ज़्यादा क्वेश्चंस मेरे पास इस टाइम आप लोगों के पड़े हुए हैं, जो आप लोगों ने मुझे सेंड किए हुए हैं क्वेश्चंस के यार मार भाई इस पे वीडियो बना दें, मार भाई इस पे वीडियो बना दें, प्लीज़ मेरी वीडियो पहले बना दें। बट यार बता बात क्या है, कम से कम भी देखा जाए तो 20 से ऊपर क्वेश्चंस हैं जो इस वक्त मेरे पास मेरी गैलरी में, यानी कि मेरे पास मेरे व्हाट्सएप के अंदर मेरे पास क्वेश्चंस पड़े हुए हैं 20 से ज़्यादा। मैं बैक वक्त एक टाइम पर सारी वीडियोस तो नहीं बना सकता। हाँ, उन तमाम टॉपिक्स में एक टॉपिक था जो मुझे ख़ासा अच्छा लगा। मेरे मेरे दोस्त हैं, इंडियन मेरे भाई हैं। यार मुझे उनका नाम इस टाइम याद नहीं आ रहा, ज़हन में नहीं आ रहा। ग़ालिबन हरप्रीत नाम था उनका या गगन ऐसे करके कुछ नाम था। सिंह था, मतलब गगन सिंह था या हरप्रीत सिंह था या हरमीत सिंह था, कुछ ऐसे नाम था, इफ़ आई एम नॉट रॉन्ग। यार सॉरी यार, आप मेरी वीडियोस देखते हो, आपको अगर आप मेरी वीडियोस देखते हो तो आपको समझ आ जाएगी कि मैंने आपके लिए ही वीडियो बनाई है। यार उनका क्वेश्चन ये था, हालांकि मैं आपको ये बताता चलूँ कि इंडिया के अंदर इम्पोर्टेड बर्ड्स का बहुत ज़्यादा रुझान नहीं है। वहाँ पर इतने ज़्यादा लोगों के पास इम्पोर्टेड परिंदे, मतलब उनका शौक़ ही वो नहीं है इतना। खैर, क्वेश्चन ये था कि आप ये बताएं कि इम्पोर्टेड में जो बुर्मी है, यानी जो कुछ लोग बर्मी कहते हैं, कुछ लोग बुर्मी कहते हैं, इनमें क्या फ़र्क है पाकिस्तानी परिंदे और इंडियन परिंदों को अगर इनके साथ कंपैरिजन किया जाए। खैर उन्होंने पाकिस्तानी परिंदे का तो नहीं पूछा था, उन्होंने अपने इंडियन परिंदों के साथ इसका मुआवजा करने का मुझे बोला था, मगर मैं पाकिस्तानी परिंदों का इस वीडियो में अपनी तरफ से एडिशन कर रहा हूँ। ये वीडियो बड़ी अच्छी होने वाली है, तो इसलिए भाई इसको पूरा देखिएगा, पूरा का पूरा वीडियो को शुरू से आखिर तक लाजमी देखिएगा। और जिन्होंने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई सब्सक्राइब कर दें और नीचे घंटी का बटन होगा उसको लाजमी दबा दें, ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आप तक बआसानी पहले पहुँच सके। अच्छा यार, बहुत से लोग मुझे ये पूछते हैं कि आप मुझे ये बताएं बुर्मी अच्छे हैं या इम्पोर्टेड अच्छे हैं, किस में ज़्यादा काबिलियत है और कौन से जानवर जो हैं वो इतने अच्छे नहीं हैं। और बेसिकली जिन्होंने मुझे क्वेश्चन पूछा है वो वहाँ पर इंडिया के अंदर, उनमें वहाँ पर खुलों में जानवर लड़ते हैं, मतलब बंद गद्दी में नहीं, खुले कंडी लड़ते हैं वहाँ पे। तो उनका ये सवाल था कि बुर्मी जो है उनमें ऐसी क्या खासियत है कि जिसकी वजह से वो पाकिस्तानी परिंदों पर या फिर वो इंडियन परिंदों पर डोमिनेट है। और क्या ये भी बताएं कि कौन कौन से जानवर जो हैं वो खुलों में इम्पोर्टेड ब्रीड जो हैं वो कामयाब है। यार जितना का मेरा तजर्बा है, जितना का मेरा एक्सपीरियंस है, खुलों के अंदर ना तो पकोए, ना ट्राड, ना वियतनामी और ना ही ये बैनत वगैरह, पामागोन, ये सारी ब्रीड्स अकॉर्डिंग टू मी ये इतनी रिजल्टेड नहीं है, इनका इतना ज़्यादा रिज़ल्ट नहीं है। वजह ये है कि जो खुलों के जानवर होते हैं ना, बेसिकली वो रूम नहीं देते, उनमें छुट्टे बहुत ज़्यादा होते हैं, वो रूम नहीं देते। जो जानवर रूम ना दे उसकी मौत है।
अगर देखो पकोया भी है ना, पकोए को अपनी गेम बनाने के लिए उसको यहाँ पर आना ज़रूरी है। वो पहले आएगा, वो यहाँ पर चढ़ेगा, चढ़ाई करेगा। वियतनामी है वो सीने के साथ सीना लगा के धकते हैं, ठीक है। पामागोन भी कुछ इसी तरह के ही हैं। बैनत जो है वो पीछे यहाँ पे सर रखते हैं ऐसे, ये सर है ये ऐसे पीछे रखते हैं, खुतियाँ मारते हैं। लेकिन ये हो तो तब ना जब गेम बन जाए, लेकिन खुलों वाले तो गेम बनने ही नहीं देते, करीब ही नहीं आने देते जानवर को। सबसे ज़्यादा कामयाब तरीन ब्रीड जो है ना खुलों के लिहाज से, चाहे वो इंडिया है भाई, वो चाहे पाकिस्तान है, खुलों के लिहाज में, बंद में भी और खुलों में भी। चूँकि मैं वीडियो खुलों के पॉइंट ऑफ व्यू से बना रहा हूँ, इसलिए मैं आपको खुलों के से रिलेटेड ही बताऊँगा। खुलों से रिलेटेड सबसे कामयाब ब्रीड जो इम्पोर्टेड ब्रीड्स में, वो है बुरमी या बर्मी। वजह क्या है यार, बर्मी में कैटेगरीज तो काफ़ी हैं, जो ज़्यादा मशहूर कैटेगरीज हैं वो 3 हैं। एक कैटेगरी होती है इसमें बैक फुटर, जिसको हम पिच पैरिया भी कहते हैं, पुठ पैरिया भी कहते हैं। एक होता है इसमें फ्रंट हिटर, जो फ्रंट पे खेलता है आके सामने से। एक होता है रनर। अच्छा, इनमें जो तीसरे नंबर वाला ना रनर, वो नाकाम है, मतलब वो पाकिस्तान में भी कामयाब नहीं है, इंडिया में भी कामयाब नहीं होगा। इनमें जो फ्रंट और बैक हैं वो सबसे अच्छे हैं। और कुछ ऐसे होते हैं कि जिनके पास डिफेंस एबिलिटी भी होती है और अटैकिंग एबिलिटी भी होती है। डिफेंस एबिलिटी मतलब पिच पैरिए, मतलब बैक फुटर, वो है डिफेंस एबिलिटी। और अटैकिंग एबिलिटी क्या है, फ्रंट फुटर, आगे बढ़ना। खुलों को जो मात देता है ना, मेरे अकॉर्डिंग, या खुलों को जो टफ टाइम दे सकता है, या खुलों के ऊपर जो डोमिनेट होता है ब्लड, वो बुरमी होता है। क्योंकि बुरमी में बहुत किल है और इनका जो आईक्यू लेवल है ना बहुत ज़्यादा। इनका आईक्यू लेवल इस तरह का कि अगर पाकिस्तानी परिंदा या इंडियन परिंदा 2 मारेंगे या 3 मारेंगे तो भाई ये कम से कम 9-9, 10-10 मार देंगे उतनी देर में। और इनकी सारी की सारी गेम बुरमियों की कील कांटे की गेम, कील और कांटे, बस कील कांटे चलाते हैं। अच्छे परिंदे हैं, देखने में आपको पाकिस्तानी लगेंगे, थोड़े से खरदुम्बे होते हैं, ठीक है। स्पीड बहुत अच्छी है। और लोगों के माइंड में कुछ ये बातें ऐसी भी हैं कि बुरमी अच्छे नहीं होते या इम्पोर्टेड अच्छे नहीं होते, भाग जाते हैं। यार वो कभी एक टाइम था, एक वक्त था, बहुत पुरानी बात है कि जब इम्पोर्टेड जो थे वो काम नहीं करते थे। लेकिन अब के जो इम्पोर्टेड आ रहे हैं, बिलीव मी, वो बहुत अच्छे आ रहे हैं, वो बहुत काबिल आ रहे हैं और उनमें बहुत ज़्यादा सालत भी है। बुरमी आजकल बहुत ट्रेंडिंग पे है और बुरमी आजकल बहुत अच्छा परिंदा जा रहा है। पाकिस्तान के हवाले से भी अगर मैं बताऊं तो बेस्ट जा रहा है। अगर आप कॉम्बिनेशन पूछें मुझसे कि यार आपके अकॉर्डिंग अच्छा कॉम्बिनेशन कौन सा है, तो मेरे हिसाब से बुरमी जो है वो अगर आप लगाते हो इसके अंदर फीमेल और मेल आप लगाते हो पकोया, तो अच्छा रिज़ल्ट आएगा। उसमें वैल भी होगी, चल चलाकी भी होगी और उसके अंदर सख्ती भी बहुत ज़्यादा होगी। अच्छा, दूसरा, बुरमियों के साथ वेत का बड़ा अच्छा कॉम्बिनेशन है। वियतनामी बहुत कामयाब है क्योंकि वियतनामी भी हार्ड हीटर है, ज़्यादा वैल नहीं है लेकिन हार्ड हीटर बहुत ज़्यादा है। तो अगर आप वैल को बहुत ज़्यादा पसंद नहीं करते कि यार वैल ही नहीं इतने पसंद यार, तो आप इनमें वियतनामी का पट डालें, यानी वियतनामी डाल लें या इनमें वो डाल लें, यार नाम भूल गया वियतनामियों की, वो एक ब्रीड है, अब वो डाल सकते हैं इसमें, ठीक है। बैनत डाल सकते हैं, ठीक है। उससे ये होगा कि वैल कम हो जाएगी लेकिन हिटिंग बहुत ज़्यादा हो जाएगी, यानी कि फ्रीक्वेंसी ऑफ हिट जो है ना वो काफ़ी ज़्यादा हो जाएगी। तो बाकी ये है कि आप लोगों की चाहत का, मोहब्बत का, प्यार का, मुझे तो काफ़ी दिनों बाद वीडियो बना रहा हूँ, बिलीव मी, मुझे तो बनाई भी नहीं जा रही, मुझे समझ भी नहीं आ रही मैं क्या बोलूँ। काफ़ी देर से आउट ऑफ टच हो जाए ना इंसान तो फिर वो उसका दिमाग वैसे ही सही तरह काम नहीं करता। तो जाते जाते भाई आपको, भाइयों दोस्तों, आपको थोड़ा सा हल्का फुल्का सा शौक़ करवाते हैं, ठीक है अपना। ये देखें जी, ये 2 बच्चे हैं मेरे घर के और ये इम्पोर्टेड क्लास में आते हैं जी। ये बहुत अच्छे और बड़े मेरे द मोस्ट फेवरेट मेरे बच्चे हैं, इम्पोर्टेड बच्चे हैं जी, ठीक है जी। और ये इंशाल्लाह ताला सीज़न में मज़ा लेंगे इनका।
ठीक है, ये फिर रहे हैं यहाँ पे। और उसके अलावा जी आपको थोड़ा सा और शौक करवाते हैं। ये जी मेरे घर का एक इम्पोर्टेड परिंदा है, ठीक है, नाम इसका जी नाइट राइडर। और इसका शौक करवाते हैं जी आपको। ये देखें जी आप, बड़ा खूबसूरत है और बड़ा प्यारा जानवर है जी ये। उसके अलावा आप देखें, मैंने कहा यार चलें आज आपसे बातचीत हो रही है तो आपको शौक भी कराएं। ये जी मेरे घर का एक जापानी शामू है, माशाल्लाह बड़ा खूबसूरत है, ठीक है। ये देखें जी जापानी शामू जानवर है, देखने में पाकिस्तानी लगता है, देखने में बिल्कुल भी नहीं लग रहा है ऐसा कि ये कोई इसमें कोई ऐसी चीज़ है। देखें जी ये साथ मैंने एक मादी है क्रॉस की, उसके अलावा ये बच्चे हैं, आपको दिखा चुका हूँ। यार वीडियो फ्रंट कैम से बन रही है तो क्वालिटी में अगर थोड़ी इशू आ जाएंगे तो भाई उसके लिए माजरत है। ये जी मेरी टोंगरा मंत्रो वाली मादी, द मोस्ट फेवरेट मादी, ये सबसे ज़्यादा मुझे मादी पसंद है। ये टोंगरा मंत्रो की मादी है। टोंगरा मंत्रो एक बंदे का नाम है, ये फार्म है टोंगरा मंत्रो, वहाँ से आई है। और साथ ये इसी का बच्चा है। ये जी जहरबाद वाला एक मेरा मुर्गा गुजरा है बहुत अच्छा, इसी साल ज़ाया हो गया था वो, तो ये उसी की पट्टी है। और कुछ हीरे भी रखे हैं जी मैंने, ये देखें जी हीरे वाइट माशाल्लाह खूबसूरत। थैंक्स टू बिलाल भाई फ्रॉम कराची, ये उन्हीं की मेहरबानी, उन्होंने मुझे गिफ्ट किए थे। ये पेयर गिफ्ट किया था, ये वाइट वाला पेयर, इस वाइट वाले पेयर से ये वाला बच्चा बना बाद में। तो ये जी शौक है, वो एक मादी कुड़क पे बैठी हुई है अंदर, वो भी आप देख सकते हैं। मुनासिब का शौक रखा हुआ है यार, बाकी शागिर्दों के बाद छुड़ाया हुआ। ये बच्चा चेक करें जी, ये मादी की आंखें देखें, मादी देखें, पट्ठा देखें, बहन भाई हैं और बड़े माशाल्लाह बेहतरीन है। तो जी इसी के साथ अपनी वीडियो का इख्तिताम करते हैं। उम्मीद है कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, पसंद आई होगी, और ढेरों प्यार आपका बहुत बहुत शुक्रिया। और इंशाल्लाह नेक्स्ट टॉपिक्स के साथ आपकी खिदमत में जल्दी हाजिर होऊंगा। काफ़ी ज़्यादा टॉपिक्स हैं यार, तो उनमें से कोई एक निकालूंगा, उन पर वीडियो बनाऊंगा। और यार अब कोशिश करूंगा कि मैं इंशाल्लाह रेगुलर वीडियो बनाऊं। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफ़िज़।